तो गाइस आज हम देखने वाले हैं कि इस मोटर में क्या प्रॉब्लम है जिसके कारण चल नहीं रहा है। सबसे पहले इसे हम खोलेंगे, उसके बाद इसे साफ करके इसमें थोड़ा सा ऑयल डालकर देखेंगे चल रहा है। ओ सुनो मैं थारा पैर पैर पर बैरी बैठा है। ओ पैरा ने कोरड़ी में घड़ा लपेटा है। मैं करूंगी भेंट थारो बालम सुन के जाइयो बात ने। वो दिन मैं तो मन ढूंढ पुलिसिया आऊंगा आधी रात ने। अखबारों की हेडलाइन में बंदा जो मेरा साथ में। वो दिन मैं तो मन ढूंढ पुलिसिया आऊंगा आधी रात ने। बजाओ थार न सजा फिल्म चढ़ाओ काली रे। हाईवे टोल पे कब्र खोद दी काट के असलो जाली।